ये बोल रहे हो क्या? देखो गाइस, ये हमारा डॉगी है। तो आप लोगों का स्वागत है गाइज हमारे एक नए व्लॉग में। तो आज हम जाने वाले हैं रोहतक। जैसे कि आपको पता है, मेरा बड़ा भाई मोटरसाइकिल का काम करता है, तो उसका सामान लेने के लिए हम जा रहे हैं रोहतक। कौन ये रत्ते को ना आड़े, ये तो बावड़ा जा रहे हैं ना आड़े बंद था तो गाइस, पता है तो मैं बता देता हूँ। मेरा भाई, बड़ा भाई मोटरसाइकिल का काम करता है, मतलब मोटरसाइकिल ठीक करता है, मोटरसाइकिल मैकेनिक है। तो अब हम जाने वाले हैं कुछ बाइक का सामान लेने के लिए। यहाँ से 20 किलोमीटर दूर एक गांव है रोहतक नाम, तो हम वहाँ पे जाने वाले हैं। तो तो आप हमारे ब्लॉग में बने रहना, तो आगे आगे दिखाते हैं क्या होगा भाई। तो चलिए शुरू करते हैं। देखो गाइस, ये हमारा डॉगी है। टॉफी टॉफी। तो चलिए भाई साहब चलते हैं। इसमें कुछ ऐसा सामान है गाइस, इसमें कुछ चलिए जाओ यार रोड पे। बराबर है।
तो भाई जैसा कि आपको पता है हमारी चैलेंजिंग वीडियो की सीरीज स्टार्ट हो चुकी है, तो आपने अभी तक इसकी एक वीडियो भी नहीं देखी है तो जल्दी से जल्दी जाकर उसकी फर्स्ट वीडियो देखो पहले। और आपने मेरे दूसरे चैनल को सब्सक्राइब भी नहीं किया है तो वो भी करो। और ये मेरा नया चैनल है, इससे मैं व्लॉग डालता हूँ, तो इसको जल्दी से पहले हम लोग माफ करो एक साथ डॉक्टर बड़ी निकाल ले एक अपाचे का ऑयल फिल्टर तो दे दे बच्चे वही अगर 5 दे देना। हाँ हाँ उसकी रबड़ भी दे दियो फरारी रबड़ तो इसी में थी भाई जी दिखी का सलेंसर कितना का है कौन सेल्फ हुआ दे दूसरे चेक करा दे फिर दिखा ये रीसेट तो कितना पता होगा नहीं ये ग्रिप तेल कट 10 नंबर वाल सील दो वाल सील दो वाल स्टेपनी वाल दे दे भाई स्टेपनी वाल सील दो स्टेपनी वाल सील दे 10 नंबर ये वाल है तो नहीं और कौन सी है ओ भैया इधर को सुना कर पैसे ले लो इसे एक स्प्लेंडर की फुल पैकिंग किट दे दे चलो स्टार्ट है और एक डीलक्स की हाफ किट मिंडा का बंदी है मिंडा You say you need your space, then pull me close. I read your silence louder than most. One day you're warm, the next day you're cold. Got me second guessing what I already know. I give you love, but you ration yours. But you ration yours. तो भाई मेरा भैया गया हुआ है तो सामान लेने के लिए। तो भाई मैं देखता हूँ ना, गर्मी इतनी ज्यादा हो रखी है ना, मैं कुछ बता नहीं सकता आपको, गर्मी इतनी ज्यादा हो चुकी है। तो मैंने यहाँ पे टंका लगा रखा है इसलिए थोड़ी आराम मिल रहा है। वहां पे एक दूसरी साइड में थोड़े थे ना भाई, इतनी ज्यादा गर्मी हो रखी है क्या बताऊँ तुम्हें। घर जाएंगे तभी आराम मिलेगा भाई, यहाँ पे तो बहुत ज्यादा गर्मी। तो भाई ये पता नहीं दुकान वाला कहाँ पे गया हुआ है, काफी देर हो गई इनको यहाँ पे खड़े हुए, पता नहीं कहाँ गया है। ओहो भाई गर्मी इतनी ज़्यादा हो रखी है ना, क्या बताऊँ मैं तुम्हें भाई। हम सुबह से घूम रहे हैं भाई, इतनी ज़्यादा दुकानों पे गए, ज़्यादा दुकानों पे गए, क्या ही बताऊँ मैं तुम लोगों को, इतनी ज़्यादा दुकानों पे गए। अभी काफ़ी टाइम हो गया सुबह से घूमते हुए। क्या भाई अभी बोल रहे हो क्या? सुबह से घूम रहे हैं भाई हम लोग, मिला ही नहीं है। और वहाँ पे पता नहीं क्या हो रखा है, वहाँ पे शायद भंडारा हो रखा है भाई, एक भंडारा हो रखा है। तो गाइज अभी अभी हम घर पहुंच चुके हैं, जस्ट अभी पहुंचे हैं। आप लोग कमेंट में जरूर बताना हमारा ब्लॉग कैसा लगा। तो तब तक के लिए गाइज थैंक्स फॉर वॉचिंग।